हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और आज आप देख रहे हैं फोर्ड इको स्पोर्ट डीजल वेरिएंट है। इसमें प्रॉब्लम है स्टीयरिंग कॉलम का। जैसे इसको किसी गड्ढे वाले रफ रोड में लेके जाते हैं ना, तो बहुत दूर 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 अंदर कैबिन के अंदर से कुछ नॉइज़ आ रहा है, वो मैं आपको अभी सुनाता हूँ। देख रहे हो कैसे ये इस तरीके से इसमें स्टीयरिंग कॉलम में ऐसे में कंफ्यूज भी हो सकता है, कोई सस्पेंशन का इशू भी बता सकता है, बट ये स्टीयरिंग कॉलम का इशू है। और आपको अच्छे से क्लियरली से चेक कराता हूँ। तो ये स्टीयरिंग कॉलम, मैं अब इसका खोलना शुरू कर देता हूँ। देखता हूँ अंदर ग्रीसिंग करना है या बैरिंग वूरिंग कुछ गया है, कुछ लूज़ है। बोल्ट ऑलरेडी मैं पहले चेक कर चुका हूँ, बोल्ट कोई लूज़ नहीं है। तो ये एयर बैग कुछ इस तरीके से हमने ओपन करना है। यहाँ से ऐसे स्क्रू ड्राइवर, जैसे हम इसको प्रेस करेंगे ये ओपन हो जाता है। और इसके अंदर ये होल्स हैं, लेफ़्ट राइट में दो, यहीं से हमें स्क्रू ड्राइवर के थ्रू निकालने होता है। तो स्टीयरिंग कॉलम, तो ये स्टीयरिंग व्हील खोल दिया है मैंने। एक चीज़ आपको बता दूं, जो टेक्नीशियन एयर बैग से रिलेटेड काम करते हैं, जैसे डैशबोर्ड ओपन करते हैं, स्टीयरिंग कॉलम खोलते हैं, उनके लिए बहुत ही आसान है। खोलने के टाइम में हमें क्या करना है कि टैप मार देना है। सबसे पहले हमें क्या करना है, स्टीयरिंग जो है हमें बिल्कुल स्ट्रेट रखना है, सीधा। उसके बाद हमें खोल देना है बिल्कुल। खोलने के बाद हमें उसी पोजीशन में जो इसका क्लॉक स्प्रिंग है उसको टैप मार देना है। टैप मारने का फ़ायदा ये है कि हमें उसमें मेजरमेंट करना नहीं पड़ेगा, लेफ़्ट राइट को 2.5 मेजरमेंट नहीं करना पड़ेगा। जिस पोजीशन में हम इसको ओपन कर रहे हैं ठीक उसी पोजीशन में हमें इस तरीके से फिट कर देना है। टैप हटा देंगे, फिर उसमें यही है कि बस मेजरमेंट करना नहीं पड़ेगा हमें इधर उधर को करके। तो ये बहुत ईजी है, जो लोग डरते हैं उनके लिए एक अच्छी ट्रिक है। इस तरीके से टैप मार के उसको लॉक कर देंगे। ये क्लैंप आता है इसका, कॉम्बिनेशन स्विच का पूरा कंप्लीट। ये लूज़ करके निकाल देंगे बाहर। अब निकालता हूँ इसका कॉलम बाहर। तो कॉलम में निकाल दिया हूँ। ये इसका कॉलम ओपन करता हूँ इसको। अब क्या है इसके अंदर कहानी। तो इसको मैंने खोलना शुरू कर दिया। ये है इसकी मोटर। मोटर का इशू भी हो सकता है, ज़रूरी नहीं है कॉलम के अंदर ही प्रॉब्लम हो, मोटर का इशू भी हो सकता है, बट मोटर ठीक है। ये मोटर के अंदर जो पोजीशन में एक चकनट आता है, यहाँ पे इसको खोल लेंगे। इसके अंदर एक एडजस्टर है, छोटा सा पीस। और यहाँ ऊपर भी दो नट आते हैं इसमें, 24 साइज़ के। ये दो नट हैं, इनको खोल लेना है। एक बड़ा नट है उसका, चकनट का। तो इसके मैंने नीचे के 12 साइज़ के बोल्ट खोल दिए। ये है इसका ऊपर का हाउसिंग। तो ये है भाई सी शाफ्ट से वो फ्री है, वैसे जाम तो नहीं है, बट ग्रीस ड्राई जैसा हो गया। ग्रीस ड्राई होता है तभी प्रॉब्लम्स आती हैं स्टीयरिंग कॉलम में। ग्रीस ड्राई होने की वजह से वो ड्राई रोटेट होता है। तो इसको अच्छी तरीके से क्लीन करके फिट करूँगा। पहले इसका अंदर की शाफ्ट निकालनी है। यहाँ से एक लॉक को निकालने की वैसे ज़रूरत नहीं है, बट बैरिंग चेक करने के लिए निकालना पड़ेगा। ये बोल्ट इसके खोल देंगे 12 साइज़ के, और फिर ऊपर को ऐसे शाफ्ट निकाल देंगे।
इसके अंदर भी बैरिंग है, शाफ्ट है, ग्रीसिंग है नहीं है, ड्राई है, कैसा है वो भी शाफ्ट निकाल के चेक करना पड़ेगा। तो ये इसकी सेंटर शाफ्ट, तो ग्रीसिंग अंदर तो ठीक है, यहाँ पे ड्राई हो चुका है। तो अभी सारा ये आइटम को अच्छे से वॉश करता हूँ, ठीक है। तो ये वॉश करके ले लिया हूँ मैं अच्छी तरीके से। बैरिंग वगैरह इसके सब सही हैं, सिर्फ ग्रीसिंग ही करना है, उतना ही प्रॉब्लम है बस। सारे बैरिंग फ्री हैं। ये इसकी पिनियन शाफ्ट है, पिनियन शाफ्ट की भी बैरिंग सब ठीक है। ये इसकी हाउसिंग, ये ऊपर की हाउसिंग, बैरिंग बिल्कुल फ्री है। और ये इसकी मोटर। तो अब इसको फिटिंग करता हूँ ग्रीसिंग करके अच्छी तरीके से। तो ग्रीस आपने कोई भी एक अच्छी क्वालिटी का लेना है, लोकल क्वालिटी का यूज़ बिल्कुल भी नहीं करना है। ये ऊपर का सेंटर शाफ्ट मैंने इसके अंदर फिट कर दी ग्रीसिंग करके। तो ग्रीसिंग कुछ इस तरीके से हमें करके लेना है। अंदर भी मैंने ग्रीसिंग कर दिया। अब ऐसे इसको, तो कल नाइट में मैं इसको फिट करके चला गया था, वीडियो में बना नहीं सका, दिखा नहीं सका। तो अभी इतना तो अपडेट दिखा रहा हूँ कि मैंने किया है। अभी देखो जो कॉम्बिनेशन स्विच मैंने खोला था ठीक उसी पोजीशन में फिट कर देंगे। तो सारा कुछ कंप्लीट हो चुका है। तो इंजन को करता हूँ स्टार्ट। इंजन स्टार्ट हो चुका है, किसी तरीके का सिंबल है नहीं। रोटेशन करके देखेंगे एक बार लेफ़्ट राइट को, कोई टाइट तो नहीं है, किसी तरीके का कोई नॉइज़ तो नहीं आ रहा है। तो अभी तक पहले कैसा नॉइज़ था अभी देखो बिल्कुल स्मूथ हो गया है। स्टीयरिंग कॉलम में ग्रीसिंग का इशू आता है, ग्रीसिंग कर दो परफेक्ट हो जाता है। तो ये कॉलमों में इशू आते हैं बहुत ज़्यादा, ग्रीस जो है वो सूख जाता है। तो एक चीज़ मैं आपको बतला दूं, अगर आप भी इसका स्टीयरिंग कॉलम ग्रीसिंग कर रहे हैं तो थोड़ा अलर्ट होकर खोलें, क्योंकि इसमें जो दो शाफ्टें हैं ना, दो शाफ्ट कॉलम के अंदर हैं, वो शाफ्ट जब आप निकालें तो पहले उसको मार्क कर लें, मार्क करने के बाद ही खोलें। अगर आपने बिना मार्क करे खोल दी और इसको इधर उधर फिट कर दिया तो भाई अलाइनमेंट नहीं आएगा, बिल्कुल भी आएगा, लेकिन बहुत आपको मेहनत करनी पड़ेगी उसमें। इसमें वैसा ही सीन हुआ है, मैंने वो खोलने का टाइम में देखा नहीं, चेक नहीं किया किस पोजीशन से निकाला, मैंने उसको वैसे ही फिट कर दिया। इसमें क्या हो रहा है, अब अलाइनमेंट नहीं आ रहा था इसका, तो बहुत टाइम के बाद इसका अलाइनमेंट सेट हुआ है। कुछ मैंने किया, कुछ मशीन पे कराया, इधर उधर से एडजस्ट करके तब अलाइनमेंट इसका सेट हुआ है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, अगर आप खोल रहे हैं तो वो शाफ्ट जो है वो जिस पोजीशन से आप निकालें उसी पोजीशन पे फिट करें, इधर उधर फिट ना करें, नहीं तो बाद में प्रॉब्लम होगा अलाइनमेंट का। तो अभी मिला जुला के अभी जो है सब कुछ सेट हो चुका, अलाइनमेंट वगैरह इसका बहुत टाइम लगा अलाइनमेंट करने में। अगर वो सब मेरे को नहीं होता करने में तो फिर से मेरे को स्टीयरिंग कॉलम खोलना पड़ता। वो तो इधर उधर से कर करके, यहाँ से करके, उधर से आगे पीछे से मशीन से करके कुछ मैंने किया, तब कहीं जाकर अलाइनमेंट इसका सेट हुआ है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, जिस पोजीशन से आप जो चीज़ खोल रहे हैं वहीं पे फिट करें, नहीं तो बाद में और पता नहीं कितना टाइम लगे और वो प्रॉब्लम का सोल्यूशन हो या ना हो।